भाई जिंदगी में ना सब कुछ बन जाना, बस एक मोटो ब्लॉगर मत बनना। अगर मोटो ब्लॉगर बन गए भाई इतनी ज्यादा इंसल्ट होगी, सच बता रहा हूँ, सहन नहीं कर पाओगे। भाई कल मैं अपनी बाइक ले गया रिश्तेदारों को यहाँ पे, मैंने को लगा बाइक देख के रिश्तेदारों की गांड जलेगी, भाई वैसे ही चलते हैं। पर रिश्तेदार तो रिश्तेदार थे भाई, ऐसे कैसे गांड जलने देंगे, और जल भी गई तो कैसे फील होने देंगे। तो भाई मुझसे पूछ रहे हैं कि भाई ये जो कैमरा वैमरा लगा के और ये जो इतनी महंगी बाइक लेके तुम घूमते हो, इसके पैसे वैसे मिलते हैं क्या? मैंने कहा नहीं अभी तो खैर नहीं मिलते हैं। तो बोले हाँ सही है, बाप का पैसा है उड़ाए जाओ, कौन सी खुद की जेब से लग रहा है।